हाय गाइस, वेलकम टू बीस्ट बीस। तो लॉकडाउन की सिचुएशन में स्टे होम रहते हुए आज मैं आपके साथ एक इम्यून बूस्टर ड्रिंक की रेसिपी शेयर करूंगी। आज हम बना रहे हैं इम्यून बूस्टर ग्रीन टी, जिसके लिए हमें चाहिए 2 कप। ड्रिंक बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, नींबू, ग्रीन टी और रेगुलर ब्लैक टी, हनी और पानी। लेट्स क्विकली स्टार्ट दिस रेसिपी। सबसे पहले हम 2.5 कप पानी लेंगे और उसको सॉस पैन में हाई हीट पे रखेंगे। जब तक पानी बॉयल होता है आप 2 इंच अदरक का टुकड़ा लें। अच्छी तरह साफ़ करने के बाद उसको आप डायरेक्ट पानी में ही ग्रेट कर लें। आप चाहे तो उसको क्रश करके भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम 2 इंच सिनेमन स्टिक दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। अगर आपके पास दालचीनी का टुकड़ा नहीं है तो आप दालचीनी का ½ टीस्पून पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे फ्रेश क्रस्ट ब्लैक पेपर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसका पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप सारी चीज़ों को एक साथ बॉइलिंग वाटर में डाल दें। अगर आपके पास तुलसी पत्ता है तो आप 5 से 6 तुलसी पत्ता भी इसमें उबलने के लिए डाल सकते हैं। इसके बाद आप सॉस पैन पे कवर लगा दें, जिससे कि इसमें जितने भी स्पाइसेस हमने डाले हैं सबकी खुशबू अच्छे से मिक्स हो जाए। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आप कोई भी टी पाउडर यूज़ कर सकते हैं, ग्रीन टी या रेगुलर ब्लैक लूज टी। अगर आप रेगुलर ब्लैक लूज टी यूज़ कर रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं क्वांटिटी तो ड्रिंक कड़वी हो सकती है। मैं यहाँ पे रेगुलर ग्रीन टी यूज़ कर रही हूँ, जिसको मैंने सैशे से निकाल कर डायरेक्ट पानी में डाल दिया है बॉईल होने के लिए। 2 कप टी के लिए 2 पैकेट मैंने यूज़ किया है। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे एंड वापस से हम उस पर सॉस पैन पे कवर लगा देंगे और उसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। हमें सारी चीज़ों को 4 से 5 मिनट अच्छे से ऑन मीडियम हीट बॉईल करना है, जिससे कि सारी खुशबू और सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं आपस में। जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो आप एक छन्नी लेकर उसको ग्लास या कप में स्ट्रेन कर लें और छानने के बाद जो भी इसमें बची हुई चीज़ें हैं उसको फेंके नहीं, आप उसको किसी भी सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। हमारा ग्रीन टी रेडी हो गया है, लेकिन अभी भी हमें इसमें अपने इम्यून बूस्ट करने के लिए कुछ और चीज़ें डालनी होगी। तो अब हम इसमें नींबू डालेंगे। नींबू का रस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। उसके बाद मैं यहाँ पे हनी डाल रही हूँ। अगर आपको मीठा इसमें नहीं चाहिए तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पर कप 1 स्पून हनी यूज़ किया है। अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट आप अपने हिसाब से डालिए। नींबू एंड शहद डालने के बाद आप इस ड्रिंक को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आफ्टर गिविंग अ गुड मिक्स, योर इम्यून बूस्टर ग्रीन टी इज़ रेडी। फ्लेवर्ड विद द स्पाइसेस, ये इम्यून बूस्टर ड्रिंक बहुत ही आसान है बनाने में। तो अगर आप घर पे हैं या आप घर से काम कर रहे हैं तो जस्ट टेक ए स्मॉल ब्रेक, तो आप इसको बनाइए और पीजिए। टेक केयर ऑफ योर बॉडी एंड हेल्थ, यू विल गेट रिफ्रेश। ये ड्रिंक सिर्फ इम्यून सिस्टम को ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि अगर आपको कफ, कोल्ड या फ्लू है तो उसको भी ठीक करने में हेल्प करता है। तो प्रिपेयर इट, हैव इट, enjoy it and take care of your good health. And don't forget to subscribe.